Hello students, welcome to my YouTube channel. I am again here with very interesting topic, which is of your 10th class topic, that is on numericals of combination of resistors in series and parallel. This topic or this lecture is related with my previous lectures of 10th class of physics, which are on the combination of resistors in series and parallel. जिसमें हमने क्या किया, सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन के फॉर्मूला जो थे उनको ड्राइव किया. तो थोड़ा सा हम अपना रिव्यू करेंगे उस लेक्चर का, जिसमें हम सिर्फ यहाँ फॉर्मूला लिख रही हूँ मैं. सीरीज और पैरेलल में हम कौन से फॉर्मूले यूज़ करते हैं, कैसे कैलकुलेट करते हैं रेजिस्टर्स जो हैं, अगर वो सीरीज में कनेक्टेड हैं या पैरेलल में. तो सेकेंडली यहाँ मैं आपको वाइडली एक्सप्लेन करूँगी कि हम सीरीज या पैरेलल जो कनेक्शन है वो कैसे चेक करें. How can we check these resistors are connected in series or in parallel with some very interesting examples or numericals? Okay, then let's start our topic. Then firstly, let you know, if you connect the resistors in series, then the formula is R1 plus R2 plus R3, okay, and so on, depending upon the number of resistors connected in series. Secondly, the main factor which you have to remember that the current in the series that will remain same. Okay, the current will remain same and the potential different is different across each resistor. Okay, depending upon the value, as you know, V equal to IR. Depending upon the relation that V equal to IR, okay, then if two resistors have the same resistance, then potential can be same, okay, and you can calculate by using this formula. Okay, next one is, if you connect the resistors in parallel, then the total resistance is given by 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3, okay, depending upon how many resistors are connected. Okay, then the next very important factor which you have to remember, that is the current that will be different across each resistor, okay, as it divided into parts, okay, jitne parts se milenge utne mein divide ho jayega. Then the potential, what about the potential, that remains same, okay, because that you know in parallel combination there is common point of all resistor, okay, the ends of resistors are joint. Both end of resistor जो हैं वो क्या होंगे, are joint together. Okay, so that means if you want to check whether the resistor are connected in series or parallel, then you have to remember these factors. Okay, and in series there is end to end connection. I will write here, in series there is end to end connection. ओके, मतलब वन एंड टू अदर एंड. ओके, तो मींस जहां एक रेजिस्टर खत्म होगा वहां दूसरा स्टार्ट हो जाएगा. ओके, तो इनके दोनों एंड्स कॉमन नहीं होंगे, एंड टू एंड कनेक्शन. ओके, मतलब वन टू अनदर. ओके, और इसमें क्या एंड्स क्या होंगे, जॉइंट होंगे. तो इन फैक्टर्स को हम ध्यान में रखेंगे अपने नमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने फर्स्ट नमेरिकल के साथ. ठीक है, ये फॉर्मूले मैं रब नहीं करूँगी, ठीक है जी, ताकि आपको जो है यहाँ से मुझे समझाना, आपको अंडरस्टैंड करना आपको इजी लगे. ओके, देन फर्स्टली मैं एक एग्जांपल ले रही हूँ. सपोज कर लो कि मेरे पास एक इलेक्ट्रिक बल्ब है. ओके, एन इलेक्ट्रिक बल्ब. ओके, आई एम राइटिंग द स्टेटमेंट हियर, हूज रेजिस्टेंस इज 8 ओम. And a conductor of 2 ohm resistance are connected to 5 volt battery. Okay, that is given statement. Then you have to calculate
First is the resistance of circuit. Okay. Second is the current. Calculate resistance, then current, then next is the potential difference across electric lamp, your electric bulb, to be given, electric bulb and conductor. Okay. And the diagram is also given to us. That is the conductor and that is the electric bulb, that you know, that is a symbol of electric bulb. Circuit diagram mein jo hum symbol use karte hain. Okay. Then that is the battery which is connected here. Okay. That is the ammeter which record the reading of current. That is the key, okay, in the circuit. So a switch, you can say. That's okay. And the battery is of 5 volt, and the resistor having the resistance 2 ohm, and this lamp, electric bulb, having the resistance of 8 ohm. These all factors or information that is given to us. Okay. Then firstly, हमें given क्या है? Electric bulb है जिसकी resistance क्या है? 8 ohm है. Conductor जो है उसके साथ एक connected है 2 ohm resistance का. Then series parallel उन्होंने इसलिए यहाँ पे explain नहीं किया क्योंकि उन्होंने diagram दे रखी है. अगर diagram नहीं भी दी होती, यहाँ लिखा होता कि ये series में connected है, then we can draw easily this diagram. Okay. Then next we have given information is 5 volt battery है जिसके साथ हमने इस connection को लगाया है. Then हमें find क्या करना है, resistance निकालनी है, current निकालना है, potential difference निकालना है across the electric bulb and the conductor. Okay, conductor और electric bulb के across में potential difference कितना है, हमें वो find करना है. Okay, then तो कैसे करेंगे, and है ठीक है जी, तो हमने मतलब इसका और इसका निकाल. Then solution निकालते हैं हम, कैसे करेंगे देखते हैं. Firstly, that is the direction of current. Okay, when switch is closed. Okay, I close the key. Okay, then it is the current. Now, firstly, you have to find the resistance. Okay, तो resistance के लिए हम देखते हैं कि कितनी resistances लगी हुई है, इसमें कितने resistor हैं. That is the first resistor. That is the second resistor. Okay, only two resistors are connected. And both are connected in series. तो firstly हमने करना क्या है, resistance निकालनी है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, series का formula लगाएंगे, R1 plus R2. Let that R1 is, ठीक है, R1 मैंने इसको दिया नाम, R2 जो है वो ये है. Okay. Then that is the V potential. Then R1 is 2 ohm plus 8 ohm. Okay, that will give you the result 10 ohm. 10 ohm is the total resistance. That is answer of our A point. Then B point is you have to find the value of current. Okay. So current ke liye hum use kya karenge? Using formula. Which formula? V equal to IR. Okay. Now V is a potential difference which is given to you and you have to find the current. So you can write it as I is equal to V by R. Then what is the value of V? That is 5 volt by what is the value of resistance, total resistance, that is 10. Then you will get the answer 0.5 ampere. Ampere, that is the SI unit of current. Okay, that is our second answer. That is the first answer, that is the second answer. Then next is the third, that is the potential difference across the electric bulb and conductor. So we have potential difference, dekho, dono ke across combined kitna hai, wo to hume given hi hai, 5 volt. So humne karna kya hai, humne dono ka जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो अलग अलग निकालना है. तो उसके लिए हमें करना क्या पड़ेगा, इनके एंड पॉइंट्स कंसीडर करने पड़ेंगे. तो रेजिस्टर का फर्स्ट एंड ए यहाँ है, सेकंड एंड बी कहाँ है, यहाँ, ठीक है. तो यहाँ क्या है, सी है, ठीक है. दैट मीन क्या है कि दोनों का एक एंड ज्वाइंट है, ठीक है, तभी ये सीरीज में थे. तो नेक्स्ट क्या है, हमने सबसे पहले पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड करना है अक्रॉस ए बी. ओके, तो पोटेंशियल डिफरेंस के लिए वी इक्वल टू आई आर. ओके, आई आर वन लिखेंगे. आर वन क्यों, क्योंकि जो फर्स्ट कंडक्टर है उसकी रेजिस्टेंस आर वन है.
आई जो है वो करंट है, करंट क्या है सेम है जितना टोटल फ्लो हो रहा है, टोटल कितना है 0.5, यू कैन राइट इट एज इट इज 0.5 और यू कैन यूज 5/10 ऑल्सो, 0.5 इंटू वट इज द वैल्यू ऑफ दैट R1 दैट इज 2 ओम, देन दैट विल गिव यू द रिजल्ट 1 वोल्ट. ओके, then next is you have to find the potential difference across BC or potential difference across bulb, then that will be given by IR2 V equal to IR2 I remain I because current is the same across resistor as well as bulb, and then R2 that is the resistance of bulb, I value of I is 0.5. okay, then what is the value of R2? That is the value 8. Then you can solve that. That will give you 4. You can also check whether that answer or that calculation is correct or not. That you know the total potential is 5 volt. Okay. Total potential 5 hai, means potential across this resistor plus potential of across that bulb. That combined, अगर हम उसको करते हैं तो कितना बनता है 5 बनता है. देखो यहाँ भी हमारा रिजल्ट एक 1 आ रहा है, एक 4 आ रहा है, टोटल इज अगेन 5 वोल्ट. ओके, दैट इज द फर्स्ट न्यूमेरिकल ऑफ दिस कॉम्बिनेशन और इन सीरीज और पैरेलल. तो इसमें हमने सिर्फ सीरीज कॉम्बिनेशन देखा. ठीक है जी, तो चलिए करते हैं एक नेक्स्ट और एग्जाम्पल जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि हमने अगर पैरेलल कॉम्बिनेशन है तो हमें कैसे पता चलेगा ठीक है कि वो पैरेलल में है. उसके लिए हम चलते हैं अगली एग्जांपल की ओर, अगले न्यूमेरिकल की ओर. लेट अस कंसीडर कि मुझे एक सर्किट गिवन है. ओके, तो सिंपल से एक और एग्जांपल की ओर चलते हैं कि मुझे एक सर्किट गिवन है. ठीक है, सेकेंड न्यूमेरिकल करा रही हूँ मैं, जिसमें इसने क्या बोला है कि दो रजिस्टर हैं ठीक है ऐसे कनेक्टेड हैं. देन नेक्स्ट जो है सर्किट गिवन है हमें, ठीक है, हमें सर्किट से ही सारा इंफॉर्मेशन जो है वो देखनी है हमें, क्या क्या गिवन है या कैसे है. ओके, तो यहाँ एक और रजिस्टर लगा है, तो यहाँ भी ये कनेक्शन है. देन हेयर इज वन मोर रजिस्टर. ओके, एंड लेट से दिस इज माई पॉइंट ए एंड द करंट इज एंट्रिंग. ओके, आई करंट I is entering here, okay, which is equal to 2 ampere, okay, and let's say this is end B, okay, then next is, this is end D, okay, now this is the resistor of 3 ohm resistance, this is the resistor of 6 ohm resistance, this is the resistor of 6 ohm resistance, okay, then according to your statement, you have to calculate the potential, calculate the potential difference between points A and B. Okay, you have to calculate the potential difference between point A and B. तो हमने करना क्या है, देखो सर्किट में हमें गिवन क्या है कि हमें 2 एम्पियर का करंट जो है वो इसमें फ्लो हो रहा है. ठीक है, यहाँ से एंटर कर रहा है तो यहाँ से लीव करेगा स्टूडेंट. ओके, तो हमें पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करना है ए एंड बी के अक्रॉस. तो पोटेंशियल डिफरेंस के लिए हमें क्या चाहिए, यू कैन यूज फॉर्मूला वी इक्वल टू आई आर, दैट यू नो अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ वी इक्वल टू आई आर. Then, इस फॉर्मूला को अप्लाई करने के लिए हमें क्या चाहिए, आई एंड आर दोनों चाहिए. चलो आई तो हमें गिवन है, आई इज इक्वल टू 2 एम्पीयर. सर्किट हमें एक्चुअली जो पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है वो ए और बी का निकालना है, एंड दैट यू नो कि यहाँ आके करंट जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है, यहाँ आके फिर दो पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है. मतलब डिवाइड होने के बाद मान लो इसमें से कुछ वैल्यू आई वन है, आई टू है, आई थ्री है, देन ये सारी वैल्यूज यहाँ डी पॉइंट पे मिल जाएंगी. सपोज कर लो आई, आई वन इधर चला गया, आई टू इधर चला गया, ठीक है, देन आई टू यहाँ आ गया. ओके, देन क्या है, ये
यहाँ से जो I1 है ठीक है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया ठीक है, ये I1 जो है ठीक है यहाँ से I आ रहा था, ये I1 को फर्दर आगे दो पाथ मिल गए तो ये टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। चलो अगर रेजिस्टर सेम है तो ये इक्वल होगा डिवाइड, अगर नहीं सेम है तो इक्वल डिवाइड नहीं होगा। ओके देन यू कैन टेक दिस एज I2 एंड I3। ओके हम ले सकते हैं सेम है या नहीं वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ I2 आ गया, यहाँ I3 आ गया, ओके पास हो गए, तो यहाँ मिलके कितना बन गया I1 बन गया, इधर पहुँचा यहाँ I2 आया तो मिलके कितना बन गया I बन गया और I निकल गया। ध्यान से इस डिवीज़न को आप ध्यान से देखिए कि मैंने सबसे पहले I करंट लिया जो दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, यहाँ चला गया I1, यहाँ चला गया I2, करंट को जितने जितने रास्ते मिलते जाएंगे जितने पाथ मिलते जाएंगे ये उतने में डिवाइड होता जाएगा। तो जब ये I2 यहाँ पहुँचा तो इसके इस रजिस्टर के अक्रॉस ही I2 फ्लो हो रहा है तो यहाँ पहुँच गया क्योंकि इसे रास्ते में कोई और पाथ नहीं मिला तो ये इसमें से ही पास होकर यहाँ तक पहुँच गया। देन बात करते हैं I1 की, I1 यहाँ पहुँचा देन इट विल डिवाइड इनटू टू पार्ट्स बिकॉज देयर आर द टू डिफरेंट पार्ट्स। ओके सो लेट्स से दैट इज द I2 व्हिच पासेस अक्रॉस दिस रेजिस्टर एंड दैट इज I3 व्हिच पासेस अक्रॉस दिस रेजिस्टर। देन हियर After passing from these resistors, here that I2 plus I3 that will again combine to form I1. तो दोनों मिलके फिर I1 बन गया जिससे मिलके ये बने हुए थे। तो I1 यहाँ पहुँचा तो दोनों जो करंट हैं वो यहाँ मिलके फिर I बन गया तो I सारा का सारा इसमें से फ्लो हो गया। ओके देन हेयर इज वन मोर इन्फॉर्मेशन विच इज गिवन टू अस दैट इज 2.5 ओम। ओके तो इस रजिस्टर की जो वैल्यू है हमें 2.5 ओम जो है वो गिवन है। तो हम कैसे करेंगे कैलकुलेट देखते हैं। सबसे पहले मुझे ये देखना है कि सीरीज में कौन से रेजिस्टर हैं पैरेलल में कौन से हैं। तो उसे फाइंड करने के लिए मैंने आपको क्या बताया कि सीरीज में जो करंट की वैल्यू है वो सेम होगी, पोटेंशियल की वैल्यू डिफरेंट होगी, बट पैरेलल में करंट की वैल्यू डिफरेंट होगी और पोटेंशियल की वैल्यू सेम होगी। तो अगर मैं इस रेजिस्टर को आर वन, इस रेजिस्टर को आर टू, इस रेजिस्टर को आर थ्री और इस रेजिस्टर को R4 कह दें तो ध्यान से देखिए कि ये जो करंट है I2 I3 ठीक है जी, तो ये इसमें से I2 पास हो रहा है, इसमें से I3 पास हो रहा है ठीक है। तो दोनों दोनों के एंड्स क्या हैं कनेक्टेड हैं आपस में। अगर दोनों के एंड्स कनेक्टेड हैं, दोनों एंड्स कनेक्टेड हैं तो ये दोनों रेजिस्टर क्या हैं आपस में पैरेलल है। तो सबसे पहले मैंने आर टू थ्री को सॉल्व किया, R2, 3 मैंने इसे लिखा, that means that is a resultant of R2 and R3 combination. That is 1 by R2 plus 1 by R3. That is 1 by R2 की value कितनी है 6, R3 की value कितनी है 6, then 6 is the LCM, ठीक है, that is 1 plus 1, 2, 2 by 6, that becomes 1 by 3. That means you will get it, that R2, 3, that is equal to 3, reciprocal है. ठीक है तो मैंने रेसिप्रोकल ले लिया इसका, तो 1 बाय आर टू थ्री की वैल्यू 1 बाय 3 है तो आर टू थ्री की वैल्यू कितनी आ गई 3 ओम। नाउ दैट मीन क्या है कि मेरे पास अगर मैं इसका अगला सर्किट बनाऊं तो वो कैसा बनेगा देखिए। तो इसमें इन दोनों को कंबाइन करके मैंने एक रेजिस्टर लगा दिया आर टू थ्री जिसकी वैल्यू कितनी है 3 ओम। ओके देन नेक्स्ट इज दैट इज आर वन जिसकी वैल्यू 3 ओम है। ओके देन नेक्स्ट ये जो रेजिस्टर है ये मेरा आर फोर एज इट इज 2.5 ओम है। ओके ये हमारा ए पॉइंट है और यहाँ हमारा क्या है बी पॉइंट है, ये डी पॉइंट। देन नेक्स्ट इज ये हमारे पास, इसको सॉल्व करें और अब क्या है देखो ये आर वन एंड आर टू थ्री, अगेन इन दोनों में से करंट डिफरेंट पास हो रहा है। ओके इसमें से करंट I1 है, इसमें से करंट I2 है, ठीक है दोनों के एंड्स कनेक्टेड हैं। देन यू कैन से 1 बाय R1 2 3 दिस कॉम्बिनेशन R1 प्लस 1 बाय R2 3 बिकॉज बोथ आर इन पैरेलल दैट इज 1 बाय 3 प्लस 1 बाय 3 दैट बिकम्स 2 बाय 3 और यू कैन से R1 2 3 इज इक्वल टू 3 बाय 2। 3 बाय 2 मींस 1.5 ओम। Then that means that R1, 2, 3 that is 1.5. Okay, that means circuit को solve करके मेरे पास जो ये resistor आया नया 1, 2, 3
वो कितने का आ गया 1.5 ओम का. देन दैट आर फोर दैट इज एज इट इज दैट इज 2.5 ओम एंड दैट इज माई पॉइंट बी एंड दैट इज माई पॉइंट ए. नाउ दैट आर 1, 2, 3 ओके प्लस आर फोर बिकॉज बोथ आर नाउ कनेक्टेड इन सीरीज ओके देन दैट विल गिव द रिजल्टेंट विच इज इक्वल टू आर टोटल रेजिस्टेंस. नाउ आर 1, 2, 3 इज 1.5 ओम ओके प्लस दैट आर फोर इज 2.5 ओम टोटल रेजिस्टेंस दैट इज 4 ओम. Now that mean that is the total value of R. Okay. Now you can apply V equal to IR to find the potential difference across this A and this B. Okay. Then next is that V equal to I is total current is 2. Then total R is 4. That is 8 volt. That is a total पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन ए एंड बी. ठीक है जी, आई होप कि आपको ये जो न्यूमेरिकल है वो अच्छी तरह से समझ आ गया होगा. ठीक है, तो आप इस तरह के जो न्यूमेरिकल्स हैं वो ट्राई कीजिए. ओके, नाउ नेक्स्ट जो न्यूमेरिकल है हमारा उसकी स्टेटमेंट क्या है कि हमारे पास ये सर्किट गिवन है, हमें ये 1 ओम का है रेजिस्टर दैट इज ऑफ 2 ओम and here is the resistance of 3 ohm and next that is of 2 ohm again and here is a resistance of 1 ohm. Let's say these ends are A, B, C and D. Now you have to calculate the equivalent resistance between points A एंड C. ओके, तो हमें यहाँ रेजिस्टेंस कैलकुलेट करनी है कि कितनी आएगी. तो उसके लिए हमें इस कॉम्प्लिकेटेड से सर्किट को सॉल्व करना पड़ेगा. तो देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं. सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो एंड पॉइंट्स हैं वो कौन से हैं. जैसे अगर एंड पॉइंट्स ए बी लोगे आप तो इसका आंसर कुछ और आएगा. अगर एंड पॉइंट ए सी है तो आंसर कुछ और आएगा. ठीक है, देन अकॉर्डिंग टू गिवन जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग भी हमने इसको सॉल्व करना है. तो उसने हमें जो रेजिस्टेंस पूछी है वो उसने हमें कैलकुलेट करने के लिए ए और सी पॉइंट के बीच में बोला है. तो दैट मीन क्या है कि यहाँ से करंट जा आ रहा है तो यहाँ पे करंट जो है वो बाहर निकल रहा है. ओके, देन हमने इसके अकॉर्डिंगली इस सर्किट को सॉल्व करना है. तो फर्स्टली देख लेते हैं कि जैसे ये सारे रूल्स हमने यहाँ स्टडी किए थे वही रूल्स हम अप्लाई करेंगे. तो ए पॉइंट से देखते हैं कि करंट जो है वो 3 पार्ट्स में डिवाइड हो गया. ओके, लेट्स से दैट इज आई वन दैट इज आई टू दैट इज आई थ्री. दैट यू नो कि जिन रजिस्टर्स में करंट की वैल्यू सेम है वो सारे रजिस्टर आपस में सीरीज में हैं. तो देखते हैं कि जब ये करंट आई वन यहाँ पहुँचेगा तो इसके पास कोई और रास्ता तो है नहीं, इधर जाएगा तो इसमें से भी आई वन जाएगा. दैट मीन दीज टू आर इन सीरीज. सिमिलरली ये आई थ्री करंट जब यहाँ बी पॉइंट पे पहुंचेगा कोई और रास्ता तो नहीं है तो ये इस रेजिस्टर में से पास करेगा तो ये भी क्या होंगे आपस में सीरीज में होंगे. ठीक है जी, तो फर्स्टली क्या है कि लेट्स से दैट इज आर वन दैट इज आर टू ओके दिस रेजिस्टर इज आर थ्री दिस रेजिस्टर इज आर फोर दिस रेजिस्टर इज आर फाइव. अपने अकॉर्डिंगली मान लीजिए ताकि आपको इसको सॉल्व करना थोड़ा इजी हो जाए सिंबल्स में लिखना. तो इसका सॉल्यूशन देखते हैं. सबसे पहले क्या है आर वन एंड आर टू आर इन सीरीज. ओके, ये आपकी अंडरस्टैंडिंग है बस. आपने इसको मतलब लिखना नहीं है कि दोनों में से सेम करंट है, ये मेंशन करने की जरूरत नहीं है. ओके, आपको पता होना चाहिए कि ये सीरीज में कैसे है. तो आर वन टू रजिस्टर जो है उसकी वैल्यू कैसे आएगी, आर वन प्लस आर टू दैट इज इक्वल टू टू प्लस वन इक्वल टू थ्री. सिमिलरली हमने अभी जैसे डिस्कस किया कि आर थ्री एंड आर फोर दैट आर इन सीरीज. अगर ये सीरीज में है तो हम इसका रिजल्टेंट निकालेंगे 3, 4 दैट इज आर थ्री प्लस आर फोर इज इक्वल टू टू प्लस वन इक्वल टू थ्री. ओके, तो अगर हम इसका नेक्स्ट सर्किट बनाते हैं इनको लेके तो कैसा बनेगा देखते हैं. ये पॉइंट ए है हमारा, तो इससे हमने क्या किया इस कॉम्बिनेशन को सॉल्व कर लिया
कॉम्बिनेशन को सॉल्व करके हमने एक रजिस्टर बना लिया. ओके, यू कैन ऑल्सो राइट इट एज दिस. ओके, नाउ दैट इज पॉइंट सी. दैट इज माई रजिस्टर आर फाइव विच इज ऑफ 3 ओम. ओके, विच इज ऑफ 3 ओम. दैट इज माई रजिस्टर आर 1 2 विच आई कैलकुलेट हियर. इट इज 3 ओम. नाउ दैट इज अगेन, you can draw the resistor here or here according to your convenience. Okay, that is my resistor R. चलो यही draw कर देते हैं, आपको थोड़ा समझना आसान हो जाएगा. तो ये है हमारा resistor R3 4 which is of 3. Okay, now from here current is I1, here is current I2 and here is current I3. तीनों के end connected है. देखो एक का first end यहाँ है, दूसरे का यहाँ है. सिमिलरली दिस. एंड कनेक्टेड है तीनों के, दोनों एंड. तो तीनों में करंट जो है डिफरेंट है, तो तीनों क्या है, पैरेलल में है. ओके, नाउ 1/R रिजल्टेंट, दैट इज आर 1 2 प्लस 1/R 5 प्लस 1/R 3 4, दैट इज इक्वल टू 1/3. 1/3 प्लस 1/3, दैट बिकम्स 3/3 विच इज इक्वल टू 1. That is your answer. Okay. तो similarly आप तो इस तरह के और numerical जो हैं वो भी practice करिए. ठीक है, तो ऐसा ही एक और numerical थोड़ा सा, मतलब है तो easy, थोड़ा circuit ऐसा draw किया हुआ है कि उसको समझने के लिए आपको उसको दोबारा से थोड़ा सा solve करना पड़ेगा, थोड़ा सा उसको redraw करना पड़ेगा. तो ऐसा एक numerical मैं करा देती हूँ आपको. तो इसमें हमने क्या है कि रजिस्टर लगे हैं तीन. लेट्स से ईच रजिस्टर इज ऑफ 6 ओम. नाउ लेट्स से दैट इज पॉइंट ए, दैट इज पॉइंट बी, दैट इज पॉइंट सी एंड दैट इज पॉइंट डी. ए एंड सी आर कनेक्टेड टू ईच अदर, B and D are connected to each other. Okay. Now you have to find the equivalent resistance between A and B. Okay. आपको A resistor, ठीक है, A point और B point जो है, A point A and D में equivalent resistance जो है वो निकालनी है. ठीक है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बिटवीन पॉइंट ए एंड डी. ओके, तो कैसे करेंगे देखते हैं इसको. तो फर्स्टली क्या है, देखो कि हमें ए एंड डी में रेजिस्टेंस निकालनी है, तो सबसे पहले इस कॉम्प्लिकेटेड सर्किट को समझना पड़ेगा कि ए एंड डी जो है ना, तो ये मतलब हमें समझ नहीं आ रहा कि कैसे ये कनेक्टेड है ना. तो सबसे पहले हम बात करते हैं मेरे R1 रेजिस्टर की, फिर बात करेंगे R2 की, फिर बात करेंगे R3 की. R1 रेजिस्टर का फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट एंड ए है, सेकंड एंड जो है वो बी है. ओके, तो R2 रेजिस्टर का देखो फर्स्ट एंड क्या है, बी है, सेकंड एंड क्या है, सी है. ठीक है, तो R3 रेजिस्टर का फर्स्ट एंड सी है, सेकंड एंड क्या है, डी है. तो अगर मैं इसको ड्रॉ करूँ, देखो कि ए पॉइंट से कनेक्टेड है मेरा R1 रेजिस्टर जो 6 ओम का है. ठीक है, तो ये पॉइंट है बी. तो आप ध्यान से देखो, बी पॉइंट के साथ ही, ठीक है, कनेक्शन R2 का भी है, R3 का भी है. दैट मीन क्या है कि बी पॉइंट से यहाँ R2 है 6 ओम का, यही बी पॉइंट से कनेक्टेड है R3. ओके, विच इज ऑफ 6 ओम. ओके, यू हैव टू कैलकुलेट द रेजिस्टेंस बिटवीन दीज. नाउ नेक्स्ट इज, दैट इज फर्स्ट एंड, दैट इज एट पॉइंट ए, दैट ए इज अगेन कनेक्टेड टू हियर इज बी, एंड हियर ए इज अगेन कनेक्टेड टू, देखो सी. सी इज द अदर एंड ऑफ सेकेंड रेजिस्टर, देन दैट इज अगेन कनेक्टेड टू
okay, A point is again connected to C, okay, and that R3 resistor having one point C, that means that, okay, it is R3. Now if you solve this circuit, we will see these three resistors have 3 points, have their 2 points common. ठीक है, तो देखो ए बी वही कनेक्टेड है सी डी, ठीक है, वही कनेक्टेड है हमारे, ठीक है, तो ये क्या देखते हैं हम कि तीनों पॉइंट जो हैं इकट्ठे कनेक्टेड है ना. देखो ये तीनों सर्किट जो हैं, तीनों हमारे जो रजिस्टर हैं, तीनों क्या हैं, तीनों के एंड पॉइंट कॉमन है. दैट मीन क्या है कि अगर हम इसका रिजल्टेंट निकाल लें, दैट विल बी 1/R1 प्लस 1/R2 प्लस 1/R3, क्योंकि तीनों क्या है पैरेलल में है एंड पॉइंट कॉमन की वजह से. 1/6 1/6 प्लस 1/6, दैट विल गिव यू 3/6, ओके, दैट इज 1/R, देन R इज इक्वल टू 2, ओके. तो इस तरह के जो सर्किट्स हैं, कॉम्प्लिकेटेड सर्किट्स, आप इस मेथड से बड़े इजीली सॉल्व कर सकते हो. तो मैं आपको एक क्वेश्चन दे रही हूँ, ठीक है, आप इसको न्यूमेरिकल को सॉल्व करना और इसका जो आंसर है वो मुझे कमेंट बॉक्स में देना, ठीक है, देन आई विल टेल यू. वैसे तो इस वीडियो को अगर आपने बड़े ध्यान से देखा है, ध्यान से समझा है, तो आप इसको ज़रूर सॉल्व कर सकेंगे. हर रजिस्टर 4 ओम का है, ए शेप में मेरा सर्किट है, तो आपने इसका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो निकालना है ए पॉइंट से बी पॉइंट तक का, ठीक है. यू हैव टू फाइंड द इक्विवेलेंट, यू हैव टू फाइंड द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी, तो कितना आएगा, ठीक है जी. तो ये मैं क्वेश्चन आपके लिए छोड़ती हूँ, इसका जो आंसर है वो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा. देन यू कैन ऑल्सो फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम एंड फेसबुक, एंड द लिंक इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. हमारे चैनल को देखते रहिए, हमारी वीडियोज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा. थैंक यू.